नमो नमः। आज पूरा विश्व जब तीसरे विश्व युद्ध की ओर भागने की कोशिश कर रहा है, उस समय गीतकार गोपाल दास नीरज की कुछ कविताएं आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूं। गौर कीजिएगा, बहुत सुंदर हृदय द्रावक उन्होंने अपनी कविता में लिखा है, जो मानव संस्कृति, मानव सभ्यता को बचाने के लिए और उसकी रग रग में बसी हुई जो दयाद्रता, आलुता है, और परमेश्वर को प्रार्थना की है कि हे परमेश्वर, अगर तीसरा विश्व युद्ध हुआ तो इस भारतवर्ष नहीं, पूरे विश्व के अंदर मानव संस्कृति जो है, सभ्य संस्कृति जो है, और जो हमारी प्रकृति प्रदत्त जितनी भी हमें कामनाएं प्राप्त हुई है, उसको किस तरह से बचाया जाए, उसके हृदय द्रावक शब्दों को आप सुनिए। मैं सोच रहा हूँ, अगर तीसरा युद्ध हुआ तो इस नई सुबह की नई फसल का क्या होगा। मैं सोच रहा हूँ, अगर जमी पर उगा खून, इस रंग महल की चहल पहल का क्या होगा। ये है वसंत, ये हंसते हुए गुलाब, महकते हुए चमन, जादू बिखराती हुई रूप की ये कलियाँ, ये मस्त झूमती हुई बलियाँ की धानों की, ये शोख सजल शर्माती गेहूं की धरियाँ, गदराते हुए अनारों की ये मंद हंसी, ये पैंगे बढ़ा बढ़ा अमियों का इठलाना, ये नदियों का लहरों का बाल बाल चलना, ये पानी के सितार पर झरनों का गाना, नैनाओं की नटखटाई ठिठाई तोतों की, ये शोर मोर का भोर भृंग ये गून गून, बिजली की खड़क धड़क बदल की चटक मटक, ये झोत जुगनुओं की झिंधूर ये झुन, किलकारी बरते हुए दूध से ये बच्चे, निर्भीक उछलती हुई जवानों की ये टोली, रति को शर्माती हुई चांद सी ये शक्लें, संगीत चिराती हुई पायलों की ये बोली, अल्हा की ये ललकार थाप में ढोल की, सुरा मिरा की सीख कबीरा की बानी, पनगट चपल गगरियों की छेड़छाड़, राधा कान्हा से चुपचाप आना की बानी ठानी, क्या इन सब पर खामोशी मौत बिछा देगी। क्या धुंध दुओं का बनकर सब जगह रह जाएगा। क्या फूकेगी कोयलियाँ, क्या कुकेगी कोयलिया कभी न बगिया में, क्या पपीहा फिर न पिया को पास बुलाएगा। जो अभी सिंदूर लिए घर आई है, गौर कीजिएगा, बहुत हृदय द्रावक ये शब्द है। अगर तीसरा युद्ध हुआ तो कहते हैं कवि, जो अभी अभी सिंदूर लिए घर आई है, जिसके हाथों की मेहंदी अब तक गली है, घूंघट के बाहर आ न सकी है अभी लाज, घूंघट के बाहर आ न सकी है अभी लाज, हल्दी से जिसकी चुनर अब तक पीली है, हल्दी से जिसकी चुनर अब तक पीली है, क्या वो अपनी लाडली बहन साड़ी उतार जाकर चूड़ियाँ बेचेगी नित बाजारों में, जिसकी छाती से फूटा है मातृत्व अभी, जिसकी छाती से फूटा है मातृत्व अभी, हल्दी से जिसकी चुनर अब तक है पीली, क्या गोली की बौछार मिलेगी सावन को, क्या डालेगा विनाश झूला अमराई में, क्या उपवन की डाली में फूलेंगे अंगार, क्या उपवन की डाली में फूलेंगे अंगार, क्या घृणा बजेगी भौरों की शहनाई, ऐसे ही गटचर के ऐसे ही रस टूर की, ऐसे ही तन डोले ऐसे ही मन डोले, ऐसे ही चितवन हो ऐसी ही चितचोरी, ऐसे ही भौरों की भ्रमे कली घूंघट खोले,
ऐसे ही ढोल बजे मंजीरा, ऐसे ही ढोल बजे मंजीरे झंकारे, ऐसे ही हंसे झुंझुनू बाजे पैजनियाँ, ऐसे ही झुमके झूमे चूमे गाल बाल बाल, ऐसे ही हों सोहरों लोरियाँ रसबतियाँ, ऐसे ही बदली जाए कजली अकुलाओं के, ऐसे ही बिरहा बोल सुनाए सांवरियाँ, ऐसे ही झुमके झूमे चूमे गाल बाल, ऐसे ही हों ऐसे की हों सोहरे लोरियाँ सरबतियाँ, ऐसे ही बदली छाए कजली अकुलियाँ, ऐसे ही बिरहा बोले सुनाए सांवरिया, ऐसे ही होली जले दिवाली मुस्काए, ऐसे ही हों सोहरे लोरियाँ रसबतियाँ, ऐसे ही बदरी छाए कजली अकुलाए, ऐसे ही चूल्हे जले राख के रहे गरम, ऐसे ही चूल्हे जलें राख के रहे गरम, ऐसे ही भोग लगाते रहे महावीरा, ऐसे ही उबले दाल बटोही उफनाए, ऐसे ही चक्की पर गाए गर की मीरा, बढ़ चुका बहुत अब आगे रथ का निर्माण। अब कवि यहाँ अपनी वेदना प्रस्तुत करता है। कवि कहते हैं कि हमने बहुत विकास कर लिया, निर्माण की बाजी जो हमने मारनी थी मार ली, अब हमारे हाथ में क्या आया, ये तीसरा युद्ध। तो निर्माण की और विकास की यात्रा का क्या मतलब है? कवि यहाँ अपने शब्दों में कहते हैं, बढ़ चुका बहुत अब आगे रथ निर्माण का, बमों के दलबल से अवरुद्ध नहीं होगा, ये शांत शहीदों का पड़ाव हर मंजिल पर, ये शांत शहीदों का पड़ाव हर मंजिल पर, अब युद्ध नहीं होगा, अब युद्ध नहीं होगा, अब युद्ध नहीं होगा। ऐसी कामना हमारे कवि श्री गोपाल दास नीरज बहुत सुंदर कविता लेकर के आपके पास आए। उन्होंने अपनी व्यथा पूरे विश्व को सुनाई। कहते हैं कि ये युद्ध नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। हम प्रार्थना करते हैं, सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहे तेजस्विनामधीतमस्तु मा विद्विषावहे। ओम द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरौषधयः शान्तिर्वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वज्ञशान्तिः सामा शान्तियेधि। यतो यतः समीहसे ततो नो अभयं कुरु सर्वत्र अभयं कुरु। शन्नो मित्रः शं वरुणः शं भवत्यर्यमा। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। सुशान्तिर्भवतु सर्वारिष्टशान्तिर्भवतु।